देखिए, कांच की बोतल में पानी रखकर फ्रिज में रखने से कांच की बोतल फट क्यों जाती है, तो चलिए जानते हैं। दरअसल पानी दुनिया की एक ऐसी चीज है जिसका टेम्परेचर 4 डिग्री सेल्सियस से कम होने पर अपना वॉल्यूम को बढ़ाने लगता है, और जब पानी 0 डिग्री सेल्सियस पर जमता है तो यह अपने वॉल्यूम को पहले के मुकाबले 9% तक बढ़ा लेता है। यानी कि जब पानी बर्फ में बदलता है तो फैल जाता है, जिस कारण जब आप कांच की बोतल में पानी रखकर फ्रिज में जमाते हैं तो पानी के फैलने की वजह से बोतल फट जाती है। लेकिन पानी के जमने के बाद बर्फ का तो वॉल्यूम बढ़ जाता है, लेकिन इसका डेंसिटी घटने की वजह से यह पानी पर तैरने लगता है। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।